चबी बिल्ली रात को वीरान गांव में घूम रही थी जब उसने एक टूटा हुआ घर देखा और उसका लाल दरवाजा खुद ब खुद खुलता हुआ। वो झांकती है, तभी दीवार पर एक साया दौड़ता है और दरवाजा बंद हो जाता है। डर से कांपती बिल्ली भागने लगती है, तभी पीछे कोई छूता है, पर पलटती है तो कोई नहीं। दीवारें हिलने लगती हैं, रास्ता बदलता है और आईने में उसकी जगह एक डरावनी भूतिया बिल्ली दिखती है। वो चीखती है, भागती है और घर से बाहर निकलती है, लेकिन डर के मारे फिर खुद ही वापस अंदर चली जाती है। और जब फोन देखती है, 0 लाइक्स,